वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम इर्शा जाहिद है। ये आपका दूसरा टेस्ट है। जी। बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछ रहा है। आप हमें ये बताएं कि इन पेज को किस कंपनी ने लॉन्च किया। कंसेप्ट सोफिया। हाँ शाबाश, ठीक है बेटा, टाइप करना शुरू करें। यस बेटा, स्कोर है 40। यस 40 बेटा स्कोर है। 40 से ऊपर होना चाहिए था, फिर आपके 20 नंबर होने थे। लेकिन चलें, एक आपको इजाफी नंबर दिया जाएगा। आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।